नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर डीसी गुप्ता, चेस्ट एंड एलर्जी स्पेशलिस्ट। क्या आपको एसी में बैठते ही खांसी या छींक आने लगती है या नाक से पानी बहने लगता है? तो एसी के गंदे फिल्टर और इसमें जमे बैक्टीरिया इसका कारण हो सकते हैं। इसके लिए हर 15 दिन में एसी फिल्टर की क्लीनिंग करें, तापमान 24 से 26 डिग्री के बीच में रखें और सीधी हवा से बचें। इसके साथ ही कमरे में या हॉल में एग्जॉस्ट का उपयोग करें। अगर फिर भी आपको परेशानी रहती है तो चिकित्सक से संपर्क करें। धन्यवाद।